हेलो फ्रेंड्स, आज करेंगे रिव्यू हिंदी में प्रेस्टीज सुप्रीम 750 वॉट का। बहुत ही अच्छी मिक्सर ग्राइंडर है, बहुत ही पावरफुल है। अगर आपको डेली पावरफुल वर्क के लिए मिक्सी चाहिए तो 750 वॉट बिल्कुल अच्छा है। इसमें हर टाइप के मसाले पिस जाएंगे। स्पीड इसकी कंट्रोल कर सकते हैं 1 2 एंड बहुत ही यूनिक और क्लीन डिज़ाइन है। इसमें जो गंदगी है, कचरा है, वो इजीली जमा नहीं होगा। जार में भी देखिए ऊपर लिड है और जार की जो बिल्ड इन क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी है। जैसे प्यूरी कितने अच्छे से बन गई इसके अंदर। और साथ ही साथ अगर आप देखो कि इसका लेंथ भी अच्छा है, हैंडल भी अच्छा है, मतलब क्लीनिंग भी बहुत इजी रहेगी, इजीली रिमूव हो गया। इसका नीचे का ये इसका होल्डर भी बहुत अच्छा है, साफ़ सुथरा है। और साइज़ भी इसका बिल्कुल परफेक्ट है, ना तो ये ज़्यादा जगह घेरती है और ना ही ये ज़्यादा आपका मतलब किचन में स्पेस लेगी। तो इसके साथ 3 जार है। और अब हम बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। पर्पल कलर की है, इस टाइप का लुक रहेगा इसका। बहुत इजीली अवेलेबल है सभी वेबसाइट्स पे। 5 साल की वारंटी है और 750 वॉट्स की है। स्टेनलेस स्टील के इसके जार हैं, प्लास्टिक के नहीं हैं। तो वेट जार है वो 1500 ml का है, ड्राई जार है 1200 ml का है, और जो चटनी जार है उसकी भी मतलब क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, 450 ml का है। तो मतलब हमारा जो घर का सारा काम है, जैसे चटनी, बैटर पीस